नमस्कार। नुआ सकाळ रे सबु चासी भाई भोनी मानंकु अन्नदातार एक नूतन अध्याय को स्वागत। एबे आसंतु जिबा कार्यक्रम को आउ जानिबा मुख्यांश गुडीको। दर्शक बंधु, अमृतभंडा स्वास्थ्य पई एक अति उपादेय फल। यहाँ को आमे परिबा किंबा पाचिला फल हिसाब रे व्यवहार करू। एई फल अनेक प्रकार रोगरु आमको रक्षा करिथाय। जो चासी माने अमृतभंडा चाष करिछंती सेथिरे एही समय रे रोग पोकर आक्रमण देखा जाइथाय, जाद्वारा चासीटी बहु क्षति हुए। आज आसंतु जानिबा अमृतभंडा रोग पोक परिचालना विषय रे किछि तथ्य। पृथ्वीर ग्रीष्ममंडलीय ओ उपग्रीष्ममंडलीय जलवायुर अमृतभंडा एक प्रधान फल, तेणु ओडिशार सबु अंचलरे एहार चाष करा जाई पारिबो। सबु प्रकार माटीरे अमृतभंडा चाष करि हो, बाड़ी बगीचा हो बा पड़िया जमी, सबु प्रकार जमीर अमृतभंडा चाष होइथाय। एहा द्वारा परिवेश सुरक्षा सह चाहिदा मेंटाई पारिबो। खाद्य हिसाब रे एहा अत्यंत पुष्टिकर। एहा कंचा परिबा ओ पाचिला फल हिसाब रे व्यवहार करा जाइथाय। वर्षा सारा एथरु फल मिलिथाय ओ गछ लगायार 6 मास परे फल मिलिथाय। औषधीय भाबरे एहाकु मध्य व्यवहार करा जाइथाय। अमृतभंडा खाइबा द्वारा कोष्ठकाठिन्य दूर होइथाय। एटिरे विटामिन सी ओ ए भरपूर रहिछि। अमृतभंडा कंचा फल गुड़िक एक प्रकार धला अठेलिया रस निर्गत हुए। एहाकु सुखाई पेपिन प्रस्तुत करा जाए। एही फसल रे विभिन्न प्रकार रोग पोक आक्रमण होइथाय, जाद्वारा चाषी माने बहुत क्षति रे पड़िथांति। एही रोग पोक परिचालना किपरि करा जिवो सेही विषय रे जाजपुर जिल्लार कीटतत्व बीट श्री मनोज कुमार राउत कोन परामर्श देइछंती चाषी मानुकु, आसंतु सुनिबा तांको थारु। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମର ଦେଖିଲୁ ଚାଷୀଙ୍କର ଯେଉଁ ଅମୃତଭଣ୍ଡା ଚାଷ କରିଛନ୍ତି, ଫଳ ଆସିଗଲାଣି, ଫୁଲ ଆସିଗଲାଣି, କିନ୍ତୁ ସମସ୍ୟା ଦେଖାଯାଉଛି ଯେ ଏଇଟା କେବଳ ସେହି ଚାଷୀଙ୍କର ନୁହଁ, ସବୁ ଚାଷୀଙ୍କର ପ୍ରାୟ ମ୍ୟାକ୍ସିମମ୍ ଜାଗାରେ ଆମେ ଦେଖୁ ଯେ ଯେତେବେଳେ ଫଳ ଫୁଲ ଆସିଯାଉଛି ସେତେବେଳେ ପତ୍ର ସବୁ ହଳେଇ ଦିଆ ହେଇଯାଉଛି, ତାପରେ ପତ୍ର ସବୁ ଜାକି ଜାକି ହେଇଯାଉଛି ଏବଂ ଫଳର ମଧ୍ୟ ଅଭିବୃଦ୍ଧି ହେଉନି, ଫଳ ମଧ୍ୟ ପଚି ଯାଉଛି, ବେଳେବେଳେ ମୂଳ ମଧ୍ୟ ପଚି ଯାଉଛି। ତେଣୁ ଏଇଟା ଏଇ ଯେଉଁ ସମସ୍ୟା ରହୁଛି ତା ଦେହରେ ଦୁଇ ପ୍ରକାର ସମସ୍ୟା ଆମର ରହୁଛି। ଗୋଟେ ତେଣୁ ଯଦି ଦେଖିବେ ଆମର ଏଇ ବର୍ଷା ଦିନ ହୋଇଗଲା, ପାଣି ବର୍ତ୍ତମାନ ଟିକେ ଜମିକି ରହିବ, ତେଣୁ ଚାଷୀମାନଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ ପାଣିଟାକୁ କାଟି ଦିଅନ୍ତୁ ଏବଂ ପ୍ରପର୍ ଡ୍ରେନେଜ୍ ବା ଯେଉଁ ଯେତେବେଳେ ଜଳ ନିଷ୍କାସନ ଯେମିତି ହେବ ସେମିତି, ଗଛ ମୂଳରେ ଯଦି ପାଣି ଜମିକି ରହିଲା ତାହେଲେ ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ଭାବରେ ଆମର ଏ ଯେଉଁ ଗଛ ଗୁଡ଼ାକ ହଳଦିଆ ପଡ଼ିଯିବ, ଗଛ ମୂଳ ଆସ୍ତେ ଆସ୍ତେ ପଚିଯିବ, ଯାହାଫଳରେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ଗଛ ଫଳ ଅବସ୍ଥାରେ କିମ୍ବା ଫୁଲ ଅବସ୍ଥାରେ ଆପଣଙ୍କର ନଷ୍ଟ ହୋଇଯିବ ଏବଂ ଯାହାଦ୍ୱାରା କି ଚାଷୀମାନେ ମାନେ ଲାଭମାନେ ଅପେକ୍ଷା ବହୁତ କ୍ଷତିଗ୍ରସ୍ତ ହେବେ। ତେଣୁ ସେଥିପାଇଁ ଆମକୁ ଭଲ ଭାବରେ ପ୍ରପର୍ ଡ୍ରେନେଜ୍ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ, ଯେମିତି ମୂଳରେ ଗଛ ମୂଳରେ ପାଣି ଜମା ହେଇକିରି ରହିବ ନାହିଁ। ସେଇଟାକୁ ଆମେ ଯେହେତୁ ମୌସୁମ ବାୟୁ ସକ୍ରିୟ ଅଛି, ପ୍ରବଳ ବର୍ଷାର ମଧ୍ୟ ସମ୍ଭାବନା ଅଛି, ସେଇ ଜିନିଷଟାକୁ ଆମର ଦୃଷ୍ଟି ଦେବାକୁ ପଡ଼ିବ, ଯେମିତି ଗଛ ମୂଳରେ ଆମର ପାଣି ଜମା ହେଇକି ରହିବନି। ତା ଛଡ଼ା ମଧ୍ୟ ଆମେ ଔଷଧ ମଧ୍ୟ ପ୍ରୟୋଗ କରିପାରିବା। ଆମେ ସବୁବେଳେ ଚେଷ୍ଟା କରିବା ଯେ ଆମର ଟ୍ରାଇକୋଡର୍ମା, ଯେଉଁ ବାୟୋଡର୍ମା ନିପ୍ରଟ ଏଇ ଜାଗାରେ ମିଳୁଛି, ଯେଉଁଟାକ ଆମର ଗୋଟେ ଜୈବିକ ଫିମ୍ପିନାଶକ, ଯାହାକି ମାଟିରେ ତା'ର ଫିମ୍ପିର ସଂଖ୍ୟା ବୃଦ୍ଧି କରିବ ଟ୍ରାଇକୋଡର୍ମାର, ସେମାନେ ଅନ୍ୟ ଫିମ୍ପିକି ଖାଇବେ, ଯେଉଁଟାକ ଆମର ଏଇ ଯେଉଁ ମୂଳ ସଡ଼ା କରୁଛି, ଆମର ଫାଇଟୋପ୍ଥରା ହେଲା, ପିଥିୟମ୍ ହେଲା, ଏଇଗୁଡ଼ା ସବୁ ଯେଉଁ ପ୍ରକାର ଫିମ୍ପି ରହିଲା ତାକୁ ସେ ସପ୍ରେସ୍ କରିଦେବ। ତେଣୁ ଆମର ଚାଷୀମାନେ ଯେଉଁ ଟ୍ରାଇକୋଡର୍ମା ଗୋଟେ କେଜି କି ଆଣନ୍ତୁ ଏବଂ ତାକୁ 20 କେଜି ଖତରେ ମିଶାଇକିରି ଗୋଟେ ଛାଇ ଜାଗାରେ ତାକୁ ଆଳୁ ଅଖା ଆମର ଯେଉଁ ରହିଲା ଝୋଟ ଅଖା ପତଳା ଆଳୁ ଯେଉଁ ତାକୁ ଘୋଡ଼େଇକିରି ପାଣି ଛିଞ୍ଚିକିରି 8-9 ଦିନ ଖଣ୍ଡେ ରଖନ୍ତୁ, ତାପରେ ଦେଖିବେ ତା ଦେହରେ ଟ୍ରାଇକୋଡର୍ମାର ଅଭିବୃଦ୍ଧି ହେବ, ଧଳା ଧଳା ସବୁ ମାଡ଼ିଯିବ ଯେଉଁ ଖତ ଉପରେ, ଏବଂ ସେଥିରୁ ଆମର 100-150 ଗ୍ରାମ ଆଣିକରି ଗଛ ମୂଳରେ ଯଦି ଆମେ ପ୍ରୟୋଗ କରିବା ଜୈବିକ ଉପାୟରେ ଏବଂ ଦୀର୍ଘସ୍ଥାୟୀ ଉପାୟରେ, ଆମେ ଏଇ ଯେଉଁ ମୂଳ ପଚା ରୋଗ ହେଉଛି ଅମୃତଭଣ୍ଡାରେ, ନିଶ୍ଚିନ୍ତ ଭାବରେ ଆମେ ଆକୁ ପ୍ରତିହିତ କରିପାରିବା ଏବଂ ଚାଷୀମାନେ ଲାଭବାନ ହୋଇପାରିବେ। ତା ଛଡ଼ା ଔଷଧ ହିସାବରେ ଆମେ ମଧ୍ୟ ଆମର ଟେବୁକନା ଜଲ ହେଉ, ହେକ୍ସାକୋନା ଜଲ ହେଉ, ଏହିସବୁ ଯେଉଁ ଔଷଧ ମିଳୁଛି ତାକୁ 1 ଲିଟର ପାଣିରେ ଆମେ 1.5 ml କିମ୍ବା 2 ml ମିଶାଇକିରି ତାକୁ ମୂଳକୁ ଆମେ ସିଞ୍ଚନ କଲେ ମଧ୍ୟ ଆମେ ତାଦ୍ୱାରା ମଧ୍ୟ ଆମେ ସୁଫଳ ପାଇପାରିବା। ବେଳେବେଳେ କ'ଣ ହେଉଛି, ପତ୍ର ହଳଦିଆ ହେଇଯାଉଛି, ଜାକି ହେଇଯାଉଛି, ସେଇଟା ମଧ୍ୟ ପୋକ ଦ୍ୱାରା ମଧ୍ୟ କିଛି ସମସ୍ୟା ଦ୍ୱାରା ମଧ୍ୟ ହେଇଥାଏ। ତେଣୁ ସେଥିପାଇଁ ଆମକୁ ଯେଉଁ ଶୋଷକ ପୋକ ରହିଲା ବା ଧଳା ମାଛି କିମ୍ବା ପତ୍ର ଉଙ୍କୁଣି ରହିଲା ସେଇଟା ବି ମଧ୍ୟ ସମସ୍ୟା ଦେଖାଯାଇଥାଏ। ତେଣୁ ତାକୁ ଆମେ ଯଦି ପ୍ରତିହତ କରିବାକୁ ହେଲେ ଆମକୁ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ନିମ୍ବ ତେଲ ଯେଉଁ ମିଳୁଛି ବଜାରରେ ତାକୁ 1 ଲିଟର ପାଣିରେ 5 ml ହିସାବରେ ମିଶାଇକିରି ସର୍ଫ କିମ୍ବା ସାମ୍ପୁ ସହିତ ମିଶାଇକିରି ପ୍ରାଥମିକ ଷ୍ଟେଜ୍ରୁ ଆରମ୍ଭ କରିକିରି ଆମେ 10-15 ଦିନ ଅନ୍ତରେ ଥରେ ନେଖା ସିଞ୍ଚନ କରିପାରିବା, ଯାହାଦ୍ୱାରା କି ମଧ୍ୟ ଏଇ ଯେଉଁ
पकर समस्या को समाधान कर तार छड़ा एसिटामिप्रिड थायोमेथोक्जाम यू औषध मिलू क्लोथियाडिन युव औषध को गोटे लिटर पानी में आम अधा ग्राम हिसाब से मिसेक तादरे सर्फ सांपो मिसेक यदि भल भाव सिंचन करवा प्रति गचरे ताले ये शोषक पक जो आम दलामाची कि पत्रुणी आंकर प्रादुर्भाव कमिजी एवं ये जो पत्र जाकी हो हलदी तार समस्या कमिज चाषी मैंने जो अमृतभंडा चाष कर जो रोगपोक नियंत्रण करेंगे जी निश्चिंत भाव से लाभवानी पार अधिका अर्थ उपार्जन कर एबे गोटे छोटिया विरतीर समय विरती पर रही निज आवश्यकता पूरण किंबा व्यवसाय करी दुई पैसा पाइबा चासी जदि सठिक भावे गाई गोरु पालन करिवे ताहेले एथिरु निश्चय उपकृत हेबे एबे तो मौसुमी आसिलानी ओडिसारो केतेक जागारे वर्षा भी हेलानी तेबे ई वर्षा दिने जेउ चासी गाई गोरु रखिछती किभळी समानक जत्न नेबे जानंती कि ताहेले आसंतु जानिबा ए संपर्कर किछि अधिक तथ्य देउछंती अतिरिक्त प्राणी वैज्ञानिक डॉक्टर किरण कुमार बिसोई आज चाषी भाई मान सहित मुख्य आलोचनार विषय बर्षा दिन में आमर गृहपात पशु मानर जत्न कहीं सबु ऋतु अपेक्षा बर्षा ऋतु रोग मानर आक्रमण बेसी होता है कहीं ह्यूमिडिटी रही था आम आर्द्रता जो आर जीवाणु भूताणु ये बहुत एक्टिव रही था से आम चाषी भाई मैंने सीजन रे प्राय साधारण बर्षा ऋतु गाई गोर बहुत गुड़ाए मृत्युमुखर पड़ती से लॉस भी सही था से मोर आजिकार मुख्य चाषी भाई मान को बर्षा दिन में जत्न ने खाद्य परिचालना केमी टे बदलेबे एवं गुहाल परिचालना भी ताकू किंतु सफा सुथरा गुहाल रखिबे जो थे कि आपर मशा माछी सबू दाउरु रक्षा पाइबे यही मशा माछी द्वारा आमर साधारणतः गाई मानर दुधेली गाई से प्रोडक्शन कमी थाए एवं मशा माछी द्वारा भी विभिन्न रोग आक्रमण करथाए से मुख्यतः आमर थैलेरिया बाबेसीसिस एवं ट्रिपानोसोमियासिस सला बहुत हजारडियस डिजीज मान ये वर्षा ऋतु होता है सेमानंकर बाहक टिंक उकुणी एवं मशा मछी ए द्वारा व्यापी थाए या सहित जोबले आम गोर गाई बाहर को चरिया को जाती से गोर गाई मान बहुत गुड़ाए आम कुर्मी जंतु समस्या होता है कुर्मी रोग बहुत प्रोडक्शन कमी थाए बेले बेले गोर गाई भी मृत्युमुखर पड़ था कुर्मी रोग निराकरण चाषी भाई मैंने सचेतन रे कुर्मी औषध प्रति तीन मस गोबर परीक्षा कर स्थानीय प्राणी चिकित्सा अधीन थी जो डाक्तर पाखे से गोबर परीक्षा कर उपयुक्त कुर्मी औषध भी देवा पड़ो सहित प्री मनसून जोड़ा वर्षा दिन पूर्व टीकाकरण टीकाकरण से साधारणतः साणा बजबजिया यह सब रोग व्यापी थाए फाटुआ ये पूर्व वर्षा दिन पूर्व ये रोगटी से टीकाकरण कर टीका गुड़िक आम प्रत्येक प्राणी चिकित्सा केन्द्र में बहुत कम मूल्य उपलब्ध सरकार तरफ से टीकाकरण निहाती दरकार या सहित तो गुहाल जमी परिष्कार परिच्छन रोक फिनाइल दे सफा सुतरा रखिए आप हाइजेनिक मिल्क प्रोडक्शन देखुचे आम निजर हाथ टी सफा सुतरा रखिक क्षीर दुआ प्रणाली करेंगे ना मास्टाइटिस भाई गोटे सांघातिक रोग यही सीजन में प्राय साधारण तो बढ़ी जाए आम मोर चाषी भाई आउ थ द्वितीय थर अनुरोध जे से गुहाल परिष्कार परिच्छन रखिए जो पात्र खाद्य पानी दौंते से पात्र को सफा सुतरा रखिए ब्लीचिंग द्वारा सफा सुतरा कर स्वच्छ खाद्य देवे और एनर्जेटिक फूड देवे से साधारण वर्षा ऋतु टी कार्बोहाइड्रेट एनर्जी रिक्वायरमेंट अधिका थाए प्रोडक्शन से सुखाद्य अति बैलेंस्ड रेशन से प्रदान कराया पड़ता है जोद्वारा कि से इंडाइजेसन प्रक्रिया ऋतु में बहुत पाल नड़ा ओदा होंडाइजेसन हो जाए से कौन ओदा थी पाल नड़ा देना से पेट फुला टिम्फानी किंबा एसिडोसिस भाई रोग हो मृत्युमुखर पड़ता स्वच्छ खाद्य देवे जो पात्र जल पीवा देवे से स्वच्छ रहा दरकार भल खाद्य देवे एवं कंटामिनेटेड जमी हेनी तारी गोबर परिसर ए खाद्य सहित कंटामिनेटेड होकर विभिन्न रोग व्यापी थाए यह बर्षा ऋतु में साधारणत आम पा जमी थाए ना नर्दमा यह सब अपरिष्कार पा जमी थाए मशा माऊ बढ़ी जाए से आमर जिते चाषी मान
अनुरोध जो गाई गोरु सेमानंकर गोपाल तो बाहर को चरिया को छाड़ती से मैंने स्वच्छ पा पी से मुखर पड़ती बेले बेले निहाती देह भी खराब होता है से एवोड करने साधारण जो बर्षा लग रही थाए बाहर को छाड़ ना गुहा रखी स्वच्छ परिष्कार पा आ पानी जो सोर्स जो पा से पीवा होता स्वच्छ हवा दरकार कि कूँ पा हो कि बोरवेल हो ब्लीचिंग व्यवहार कर स्वच्छ पा ही पीवा पशु मान पीवा दरकार बर्षा दिन में बहुत घास उत्पादन होता है घास से जेहेतु पानी समस्या न था बहुत ग्रीनिश ग्रास भी पाए फड़र परिमाण भी बढ़ा दरकार जो थे अधिका घास कंचा जतियों घास विभिन्न हाइब्रिड घास भी चाष करते से गुड़ाक जो खावा देते तार प्रडक्शन भी बढ़ी थाए अन्न्य सब रोग इनफर्टिलिटी प्रॉब्लम से प्रजनन ब्रीडिंग सब समस्या भी दूर होता है यही सीजन रे घास बहुत परिमाण थाए तार प्रडक्शन कॉस्ट चाषी भाई मान जो क्षीर लिटर ताक खर्च है से कमी जाए था आउ यही ऋतु साधारणत तो बहुत गुड़ा एपिडेमिक होता है आउटब्रेक होता है गोटे गाँव में गोटे एरिया रे गोटे रोग व्यापिले बहुत शीघ्र अन्य अन्य जंतु मानक पाखापाखी गाँव को व्यापी जाए थाए से आमें रिंग वैक्सीनेशन भी कराऊ जो कि आउटब्रेक समस्या रहा ता पेरीफेरी आम ग्राम मानक वैक्सीनेशन कराऊ जो कि सेमर रोगटी तार यही जगह को जमी व्यापन रिंग वैक्सीनेशन निहाती ताकु जरूरी प्रत्येक गोरु को टीकाकरण करेंगे गुहा सफा सुतरा रखे स्वच्छ खाद्य देवे एवं ए ऋतु साधारणत आपण रोगर परिमाण एत बढ़ी जाए थाए पुणी थे चाषी रन कर समस्त गाई गोरु बाछुरी जिते रखिंट तांकर टीकाकरण करिवा निहाती जरूर एबे गोटे छुटिया विरतिर समय विरति परे रहिछि विरति परे आपनकु पुणी थरे स्वागत 2020 21 मे जो खरीफ ऋतु आरंभ हो जाइछि एवं ए वर्षर पाणिपाग विशेषज्ञ अनुकूल चाषपाई पाणिपाग आसी बोली अंधा सूचना देखते गोटे खुशी खबर तो बर्तमान आम गंजाम जिले में पाखापाखि 4,09,800 हेक्टर जमीपाई आम खरीफ कार्यक्रम खसड़ा प्रस्तुत कर सारी स्ट्राटेजी मीटिंग हो सारी से 2,15,000 हेक्टर धान जमी जोटा अच्छी जोटा कि आम से धान करेंगे तो जो धान करुंट जो मझी जाली जमी और खाल जमीर से धान छड़ा बर्षा दिन अगर किसी धान फसल करवा संभव नुहे तो ये धान करमती अधिक अमल पाईपर चाषी लाभ नहीं पार से आम जत्नवान तो ये प्रथम कथा है जो धान करने भल किसम टी चाषी निर्वाचन करा पड़ो चयन करा पड़ो गुणात्मक मान बिहन करने जोटा कि सर्टिफाइड बिहन कि फाउंडेशन बिहन करने कौ आम कृषि विभाग तरफ आमर जो ओडिशा स्टेट सीड कॉर्पोरेशन माध्यम विभिन्न टैक्स जो सेवा संबंधित अच्छा माध्यम विभिन्न पंजीकृत डिलर मध्यम आम बिहन चाषी मान जगे सब्सिडाइज रेट तेणु ये चयन कथा कहली इतने मुख्यतः चाषी को प्रामाणिक बिहन आम सरकार तरफ जोगे जे जो प्रामाणिक बिहन गोटे वर्ष करहन को निजे समुदाय न बिकी से भल भाव बाछा बाछी एक बच्चा भल कर भल सुस्थ निरोगा फसल को ताकू बिहन व्यवहार आउ दु वर्ष करें कि असुविधा ना चयनटा धान बिहन चयन आम धान किसम जमीर किसम की आमको निर्वाचन कराया पड़ो आम जो तीन प्रकार कैटेगोरी किसम जमी अच्छी उच्च जमी मझियाली जमी और खाल जमी तापाई जो बिहन चयन कर तार अवधि की चाहिए कराया पड़ो कारण आम बर्षा जेहेतु बर्षा दिन आम चाष करवा बर्षा जल तार केते पर्यंत से बर्षा तार आवश्यकता पूरण कर लक्ष्य रखी आम बिहन निर्वाचन कर ढीप जमी जो बहुत कम अच्छे आम तार बेस आवश्यकता ना बहुत कम अच्छे जो कहल 8,000-9,000-10,000 भितर अच्छी से आम 85 रु मैक्सीम 100 दिन पर्यटन धान रु अधिका जावा उचित नुह जोटा कि आम मिलकर खंडगिरी उदयगिरी एवं आउ छोट धान पारिजात भले धान अच्छी करना पथरा धान अच्छी अच्छी किसी लोकाल धान लोक कर जोटा कि 100 दिन भितर करवा दरकार मझियाली जमी जोटा आप अच्छी से पा अक्टोबर शेष पर्यंत पानी रपर मस पर्यटन किसी असुविधा मैंने धान करने से जगह 110-125-30 दिन पर्यंत मैक्सीम आम से ड्यूरेसन विभिन्न किसम आम
ନିର୍ବାଚନ କରିବା ଦରକାର, ଯେଉଁଥିରେ ଆମେ କହୁଛେ ଲଲାଟ ଗୋଟେ କିସମ ଯେଉଁଟା ଚାଷୀମାନେ ବହୁତ ତାକୁ କରୁଛନ୍ତି, ଯେଉଁଟା ଟିକେ ମଝିଆଳି ଜମିର ଟିକେ ଉପର ଆଡ଼କୁ ହେବା ଦରକାର। ଗୋଟେ ବିନା ଧାନ ଅଛି, ନବୀନ ଧାନ ଅଛି, ସହଭାଗୀ ଧାନ ଯେଉଁଟାକୁ 110 ଦିନିଆ 115 ଦିନିଆ ଏମିତି ସବୁ ଧାନ ଅଛି କିସମର, ତାକୁ ମଧ୍ୟ କରିପାରିବା। ତା ତଳକୁ ଯେଉଁ ଟିକିଏ ରହିଲା ମଝିଆଳିର ନିଚ ମଝିଆଳି ଜମି, ସେଥିରେ ମଧ୍ୟ ଆମେ MTU 1010 MTU 1001 କିମ୍ବା ଆମେ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ମଧ୍ୟ ସେହି କିସମ ଧାନ ଯେଉଁଗୁଡ଼ା ଅଛି ଆମେ ତାକୁ କରିପାରିବା, ସୁରେନ୍ଦ୍ର କରିପାରିବା। ତା ସହିତ RGL ଯେଉଁଟା ଅଛି ଛୋଟ ଧାନ, ତାକୁ ଆମେ କରିପାରିବା। ତା ସହିତ ଇମ୍ପ୍ରୁଭ୍ ଲଲାଟ ମଧ୍ୟ କରିପାରିବା, ଆଉ ବିଣା ଧାନ ମଧ୍ୟ କରିପାରିବା। ତାପରେ ହେଲା ଖାଲ ଜମି। ତ ଖାଲ ଜମିରେ ଆମେ ସାଧାରଣ ଭାବରେ 40 ରୁ 50-60 ଦିନ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଧାନ ମଧ୍ୟ କରିପାରିବା। ମଧ୍ୟମ ଆଉ ଖାଲ ଜମି, ସେଥିପାଇଁ ଆମେ ଯେଉଁ କହିଲୁ ମଧ୍ୟମ ଜମିରେ ଆମେ ଆଉ ଗୋଟେ ଧାନ କଥା କହିଲୁ ସ୍ୱର୍ଣ୍ଣ ମସୁରି ବା MTU 70 ଧାନ କରିପାରିବେ। ଆଉ ଖାଲ ଜମିରେ ମଧ୍ୟ ଆପଣ ବିଭିନ୍ନ 100-150 ଦିନ ଧାନ ବହୁତ ଗୁଡ଼ାଏ ଅଛି ଆମେ 145-150 ଦିନ ଭିତରେ, ଯେଉଁଟାକି ଆମେ କରିପାରିବା। ସ୍ୱର୍ଣ୍ଣ ସବୁଧାନ କରିପାରିବା ଆମେ, ସ୍ୱର୍ଣ୍ଣ ଧାନ ମଧ୍ୟ ଯେଉଁଟାକି ଟିକିଏ ଉପର ଖାଲ ଜମି ଅଛି ତାକୁ ସେଥିରେ କରିପାରିବା। 1000 MTU 1064 କରିପାରିବା, MTU 1061 ଅଛି କରିପାରିବା, MTU 1075 କରିପାରିବା, ପ୍ରତିକ୍ଷେପ କରିପାରିବା, ସାରଳା କରିପାରିବା। ଏବଂ ତା ସହିତ ଆମେ ମଧ୍ୟ MTU ର ଅଲଗା ଭେରାଇଟି ଅଛି, ଯେଉଁ 1156 ଅଛି ତାକୁ କରିପାରିବା। କଳା ଚମ୍ପା ବୋଲି ମଧ୍ୟ ଆମର ଟିକିଏ ମୋଟା ଧାନ ବସ ପସନ୍ଦ କରୁନାହିଁ, ତାଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଆମେ କରିପାରିବା। ତା ସହିତ ଏହିସବୁ କଳା ଭିତରେ ଆମକୁ ମିଶ୍ରିତ କରି DSN ମାନେ ଲକ୍ଷ୍ୟ ବେଶୀ ଦେବାକୁ ପଡ଼ିବ। ତା ସହିତ ବିହନକୁ ଆମକୁ ନିର୍ବାଚନ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ସାଧାରଣତଃ କିଛି ଜାଗାରେ ଆମେ ଦେଖୁଛୁ ରୋଗ ପୋକ ସମସ୍ୟା ଆମର ଦେଖାଯାଉଛି, ତ ସେଇ ରୋଗ ପୋକ ସମସ୍ୟା ବେଳକୁ ଆମ ପାଖରେ ମଧ୍ୟ ଯେଉଁ ଧାନ ଆମେ କରୁଛେ ଆମ ଲୋକାଲ ଆମେ ନିଜେ ଅନୁଭବ କରୁଛେ ଏଗୁଡ଼ିକ ସେ ରୋଗ ପୋକ ପ୍ରତିହତ କରିପାରୁଛନ୍ତି, ତାକୁ ଆମେ ରଖିପାରିବା। ଯେମିତି ଗୋଟେ ଉଦାହରଣ ଦେବି, ହସନ୍ତ ଗୋଟେ ନୂଆ ଭେରାଇଟି ବାହାରିଛି ଯେଉଁଟାକି 135 ଦିନ ପାଖାପାଖି ତା'ର ଡ୍ୟୁରେସନ୍, ସେଇଟା ଆମର ଓୟୁଟିରୁ ବାହାରିଛି, ଯେଉଁଟାକି ଆମର ମୁଖ୍ୟତଃ BPS ପୋକକୁ ତା ପ୍ରତିରୋଧ କରିପାରୁଛି, ମାନେ ତା'ର ସ୍ମରଣ ଶକ୍ତି ଅଛି। ତ ସେଭଳିଆ ମଧ୍ୟ ଆମେ ଯେଉଁ ଏରିଆକୁ ଚାହିଁକି ମଧ୍ୟ କରିପାରିବା। ଆଗରୁ ଗୋଟେ ଉଦୟ ଧାନ ମଧ୍ୟ ଏବେ କରିପାରିବା, ତା'ର କିନ୍ତୁ ତା ପକ୍ଷେ ହସନ୍ତ ଆମେ ଏଇପାଇଁ କରିପାରିବା। ଆମେ ଲଲାଟ ତ ବହୁତ ଭଲ ଆମେ କରୁଛେ ମଝେଳି ଜମିରେ, ତେଣୁ ଏହିସବୁ ସବୁ ଦୃଷ୍ଟିରୁ ଲକ୍ଷ୍ୟ ରଖିକି ଆମକୁ ଧାନକୁ ନିର୍ବାଚନ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ଏବଂ ଏଇ ଯେଉଁ ଧାନ ଆମେ ଡିପାର୍ଟମେଣ୍ଟ ଦେଉଛେ, ଏଥିରେ ସରକାର ବିଶେଷ ଭାବରେ ଉତ୍ସାହ ଦେଉଛନ୍ତି, 10 ବର୍ଷରୁ କମ୍ ସମୟ ଭିତରେ ରିଲିଜ୍ ହୋଇଥିବା ଧାନକୁ ତାକୁ ବ୍ୟବହାର କରନ୍ତି ଧାନମାନେ, ସେଥିରେ ଅଧିକା ସବସିଡ଼ି ଦେଉଛନ୍ତି। ଆମର ଧାନର ମୂଳ ରେଟ୍ ଯେଉଁଟା ଆମେ କହୁଛେ ଅଲ୍ ଇନ୍ କଷ୍ଟ ପ୍ରାଇସ୍ 3,195 ଥିଲାବେଳେ ଆମେ ଏଥିରେ ଲୋକଙ୍କୁ 1950 ଟଙ୍କାରେ ଲୋକମାନେ କିଣିପାରିବେ, ସେଥିରେ 1245 ଟଙ୍କାର ସବସିଡ଼ି କ୍ୱିଣ୍ଟାଲ ପିଛା ରହିଛି। ଏବଂ ସେମିତି ଯେଉଁଟାକି 10 ବର୍ଷରୁ ଉର୍ଦ୍ଧ ଧାନ ଅଛି ସେଥିରେ ସରକାର 945 ଟଙ୍କା ସବସିଡ଼ି ଦେଉଛନ୍ତି, ସେଥିରେ 2250 ଟଙ୍କା ପର୍ କ୍ୱିଣ୍ଟାଲ ହିସାବରେ ଲୋକ କିଣିପାରିବେ। ଆଉ ଧାନକୁ ଆମେ ସାଧାରଣତଃ 20 KG ପ୍ୟାକେଟରେ ଦେଉଛୁ, ଯେଉଁଟା ଏକର ପ୍ରତି ଆମେ ମଗେଇବା ପାଇଁ ଉପଯୁକ୍ତ ଅଛି। ଧାନର ନିର୍ବାଚନ, କିସମର ନିର୍ବାଚନ ଆମକୁ ବେଶୀ ଦେଖିବାକୁ ପଡ଼ିବ, ଯାହାଫଳରେ କି ଆମେ ଠିକ୍ କିସମରୁ ଠିକ୍ ଭାବରେ ଆମେ ଧାନର ଅମଳ ପାଇପାରିବା। ଆଜିର ଅନ୍ନଦାତା ଆପଣଙ୍କ ସେବା ସ୍ୱପ୍ନରେ କାହାର ପ୍ରଶ୍ନର ଉତ୍ତର ରହିଛି ଆସନ୍ତୁ ଜାଣିବା। ଆଜିର ଅନ୍ନଦାତା କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ନିଶୁଳ୍କ ଫୋନ୍ ସେବା ମାଧ୍ୟମରେ ଗଜପତି ଜିଲ୍ଲାର ପାଲ୍ଲାଖେମୁଣ୍ଡି ଗ୍ରାମର ଚାଷୀ ଚନ୍ଦନ କୁମାର ବେହେରା, ସେ କୃଷି କାର୍ଯ୍ୟରେ ଯାନ୍ତ୍ରିକରଣର ଉପାଦେୟତା ବିଷୟରେ କିଛି ତଥ୍ୟ ଜାଣିବାକୁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି। ଆସନ୍ତୁ ଜାଣିବା ଆମର ଏହି ପ୍ରସ୍ତୁତି। ଆମର ଖରିଫ ଚାଷବାସ ପାଇଁ ଆମର ଚାଷୀ ଭାଇମାନେ କ୍ଷେତ୍ର ପ୍ରସ୍ତୁତି କରିବା ଆରମ୍ଭ କଲେଣି, ଯେହେତୁ ବର୍ଷା ଆରମ୍ଭ ହୋଇଯାଇଛି, ତେଣୁ ଏହି କ୍ଷେତ୍ର ପ୍ରସ୍ତୁତି ମୁଖ୍ୟତଃ ଆମର ଚାଷୀ ଭାଇମାନଙ୍କ ପାଇଁ ଏକ ପ୍ରଥମ ପର୍ଯ୍ୟାୟର ଏଇଟା ଚାଷ କାର୍ଯ୍ୟ ଆରମ୍ଭ, ତେଣୁ କ୍ଷେତ୍ର ପ୍ରସ୍ତୁତି ଭଲ ଭାବରେ କେମିତି କରିବେ ଚାଷୀ ଭାଇମାନେ ସେଇଟା ଜାଣି ରଖିବା ଉଚିତ। କ୍ଷେତ୍ର ପ୍ରସ୍ତୁତି ଶତକଡ଼ା 16% ନିର୍ଭର କରେ, ଯଦି ଆମେ ଫସଲ ଅମଳକୁ 100% ନେବା କ୍ଷେତ୍ର ପ୍ରସ୍ତୁତି ନିର୍ଭର କରେ ଶତକଡ଼ା 16%। ସେଥିପାଇଁ ଆମର ଚାଷୀ ଭାଇମାନେ କ୍ଷେତ୍ର ପ୍ରସ୍ତୁତିକୁ ଠିକ୍ ଭାବରେ କଲେ ଯାଇ ଭଲ ଫସଲ ପାଇପାରିବେ। ଯଦି ବିହନ ବୁଣୁଛନ୍ତି ବା ରୋଇବା ପାଇଁ ଆପଣଙ୍କ ପ୍ରସ୍ତୁତି ଆରମ୍ଭ କରୁଛନ୍ତି, ତାହେଲେ କ୍ଷେତ୍ର ପ୍ରସ୍ତୁତି ଭଲ ଭାବରେ କରନ୍ତୁ। ତା ପାଇଁ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଯନ୍ତ୍ରପାତି ରହିଛି, ଆମର ଦେଶୀ ଲଙ୍ଗଳଠୁ ଆରମ୍ଭ କରି ଲୁହା ଲଙ୍ଗଳ, ଟ୍ରାକ୍ଟର, ପାୱାର ଟିଲର, ରୋଟାଭେଟର, ଏସବୁ ଗୁଡ଼ାକ ଆମର କ୍ଷେତ୍ର ପ୍ରସ୍ତୁତି ପାଇଁ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଯନ୍ତ୍ରପାତି। କମ୍ ଖର୍ଚ୍ଚ, ଅଳ୍ପ ପରିଶ୍ରମ ଏବଂ ଅଧିକ ଅମଳ ପାଇବା ପାଇଁ ହେଲେ ଆମକୁ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଯନ୍ତ୍ରପାତି ବ୍ୟବହାର କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ତେଣୁ ଆମର ଦେଶୀ ଲଙ୍ଗଳଠୁ ଆରମ୍ଭ କରିକିରି ଲୁହା ଲଙ୍ଗଳ, ମୂଳପତ୍ର ଲୁହା ଲଙ୍ଗଳ, ହେଭି ସଏଲ୍ ପ୍ଲାଓ ବା
मटाळ माटी पई लंगळ तापरे आपण पावर टिलर रोटर रही आमर रोटावेटर रही किछि किछि चासी भाई माने नाइन टाइन टिलर रे एवं केजुअल लगे ट्रैक्टर रे मध्य आमर क्षेत्र प्रस्तुति करछंती। कहिबा कथा हला जे आम गाँ गहल वर्तमान बलद संख्या कमी गलानी एवं लेबर मध्य मिलूना तेणु आम जांत्रिक पद्धति रे सब प्रकार चाष कार्य करने वर्तमान पड़ब कहीं जांत्रिक पद्धति कले आमर तीन टा मुख्य उद्देश्य साधित हो कम खर्च अल्प परिश्रम एवं अधिक अमल एवं जांत्रिक पद्धति आप चाष करवा आम तेल आम ठीक चाष कार्य ठीक समय आम करदी ठीक चाष कार्य करें ठीक समय तेल आमर दिन गड़जी से पटे आप फसल अमल बहुत कमिजी तेणु ठीक भाव चाष करने ठीक भाव ठीक चाष कार्य ठीक समय आमको जांत्रिक पद्धति को आपणाइबा पड़ो पावर टिलर रोटर साहय रोटावेटर साहय चाष करूँ जहाँफल मटी गुंड शुखिला चाष कले मटी पूरा गुंड रादुआ चारे चाष कले जो रोईवाई आम क्षेत्र प्रस्तुति करे से आम पूरा मटीटा भल भाव मिसीजी एवं पखापाखि छ इंच रु मटी काटिकी रोटावेटर पावर टिलर रोटर से भल भाव मिसई दिए तेणु क्षेत्र प्रस्तुति को भल भाव कले जामर जो आम सब इनपुट गुड़ाक देवा चाषर जोटा आम सार देवा से गुड़ाक गच्छ भल भाव ग्रहण कर नष्ट ना फल फल भल फसल होपर आमर पडलर मिलूँ आईडीपी पडलर अच्छी तापर आपणकर पडलर 99 एगुड़ाक बलद टणा कादुअ करवा जंत्र ताद्वारा आपण मैने कादुअ करें आ जो चाषी मान पावर टिलर रोटा रोटावेटर ट्रैक्टर रोटावेटर अच्छी से मैंने से व्यवहार करी फसल को ये आम जमी को भल भाव प्रस्तुति रखतु एवं आ गोटे कह कथा जदि कादुअ चाष कर रोटावेटर रे हो बा पावर टिलर रे हो आपण सब चेष्टा करेंगे जे ब्लेड लगे कादुअ चाषपाई शुखिला चाषपाई रोटावेटर हो बा पावर टिलर रोटर हो एल ब्लेड लगे दि प्रकार ब्लेड आसी था एल ब्लेड एवं जे ब्लेड तेणु सेटा करिवा द्वारा कौन सुखिला चाषपाई जे ब्लेड रे भल भाव माटी गुंड होता है एल ब्लेड रे भल भाव माटी गुंड होता है जे ब्लेड रे भल भाव कादुअ करी हुए कादुअ करी साइला परे जाई आपणकर माटी बसिला परे आपण रोइबे जदि आपणकर जंत्र चालित धान रुआ जंत्र साहाय्य रे करछंती माटीटा ठीक भाव में बस कादुअ कर साइला परे रोटावेटर रे करंतु बा पावर टिलर रोटर रे करंतु तापरे जाई आपणकर रोइबा आरंभ करिवे तापाई तली प्रस्तुति आपण आगरु करिया पड़ो नर्सरी बेड करिया पड़ो एणु एठी कहिया कथा हला जदि आपण क्षेत्र प्रस्तुति भल भाव करिवे शतकड़ा 16 भाग निर्भर करे आमर फसल अमल उपरे एणु विभिन्न प्रकार जंत्रपाती उपरे बलद टणा जंत्र उपरे शतकड़ा 75 भाग रिहाती रही सरकार तरफ आउ जोटा आपण पावर टिलर रे शतकड़ा 75 शतकड़ा 50 भाग मैक्सिमम 75,000 टंका जाए सब्सिडी अच्छी एवं रोटावेटर जो मैंने ट्रैक्टर चाषी मैंने रखिंट रोटावेटर साहय जो मैंने चाष कर जमी प्रस्तुति चाहती रिहाती रही 75 भाग शतकड़ा 25 भाग मैक्सिमम 80,000 टंका जाए सब्सिडी मिल पार चाषी मानक सब्सिडी आप रोटावेटर हो ट्रैक्टर होता डीबीटी माध्यम रे डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर माध्यम रे आपण आपण समस्या किंबा मतामत को आमर निशुल्क फोन रे निश्चय पचारंतु समय अपराह 4:00 to 5:00 आउ नंबर टी हेला 1800-4192155। दर्शक बंधु समय इशारा देलानी कार्यक्रम को एठी रखुछु खाली आउ किछि नुआ तथ्य नै आसिबु देखिबा को जमारु भुलिबेनी ठीक एही समय रे विदाय दियंतु नमस्कार।